आने वाले दिन में तेजी से मौसम बदलने वाला है और इस तेजी से बदलते हुए मौसम में जो स्वास्थ्य समस्या आती है वह है कॉमन कोल्ड, जिसके सिम्टम्स हैं नाक बहना, ज़्यादा छींके आना, नज़ला, जुकाम, खांसी आदि इसके सिम्टम्स हैं। और इन्हीं समस्याओं से लोग ज़्यादा इन दिनों में जूझते हैं। इसके लिए आज आपको एक आसान उपचार बताने वाले हैं, एक्यूप्रेशर में सुजोग थेरेपी के माध्यम से। हम अपने हाथ में इंडेक्स फिंगर में लंग्स मेरिडियन पर सर्च करेंगे पॉइंट LU7 की लोकेशन यहाँ पर आती है। इसे हम प्रोब के द्वारा एक्टिव करेंगे, प्रेस एंड रिलीज, प्रेस एंड रिलीज, प्रेस एंड रिलीज। एक्टिव करने के बाद हम इस बिंदु पर एक स्टार मैग्नेट अप्लाई करेंगे। स्टार मैग्नेट LU7 पर अप्लाई करें। दूसरा बिंदु मिडिल फिंगर में आएगा और इसकी लोकेशन यहाँ पर आएगी K6 को सर्च करेंगे। जब भी हम इन बिंदुओं को सर्च करते हैं उस लोकेशन पर एक हल्का सा पेन आता है जो पहचान कराता है कि यह इसकी सही लोकेशन है। K6 की लोकेशन यह है। एक्टिव करेंगे, प्रेस एंड रिलीज, प्रेस एंड रिलीज, प्रेस एंड रिलीज। एक्टिव करने के बाद हम इस पर भी एक स्टार मैग्नेट अप्लाई करेंगे। इसके बाद तीसरा बिंदु लार्ज इंटेस्टाइन मेरिडियन का है, LI4 की लोकेशन हाथ में यहाँ आएगी, यांग साइड, इंडेक्स फिंगर और जॉइंट लाइन से पहले। यह इसकी लोकेशन है। इसी तरह से एक्टिव करने के बाद हम इस पर भी स्टार मैग्नेट अप्लाई करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आएगा LI11 की लोकेशन जॉइंट लाइन पर है, जो सेकंड जॉइंट लाइन है इसके कॉर्नर पर इसकी लोकेशन आएगी। इसी तरह से इसको प्रोब के द्वारा एक्टिव करेंगे और एक्टिव करने के बाद इस पर भी हम स्टार मैग्नेट अप्लाई करेंगे। ये हुई LI4 LI11 की लोकेशन। तो यहाँ पर हमने कॉमन कोल्ड के लिए 4 एक्यूप्रेशर पॉइंट्स आपको बताए हैं सुजोग थेरेपी के माध्यम से। LU7, K6, LI4, LI11 इन चारों बिंदुओं पर स्टार मैग्नेट अप्लाई करेंगे। ज़्यादा आराम पाने के लिए दोनों हाथों में अप्लाई करेंगे और इनको कम से कम 4 घंटे 6 घंटे तक लगा रहने देंगे। जिन लोगों के पास स्टार मैग्नेट है वह स्टार मैग्नेट्स अप्लाई करें। जिन लोगों के पास स्टार मैग्नेट्स नहीं है वे लोग सीड्स थेरेपी के माध्यम से इन बिंदुओं पर मेथी के दाने या मूंग के दाने अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर हमने आपको सेलो टेप के माध्यम से दिखाया है जिससे आप अच्छी तरह से देखकर समझ सकें। ट्रीटमेंट के समय हम मेडिकल टेप, जो वाइट टेप होती है मेडिकल टेप, इसका यूज करते हैं। ज़्यादा जानकारी पाने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।